हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे फंगस और उनसे होने वाली एलर्जी के बारे में। एस्परजिलस फ्यूमिगाटस यह एक आम फंगस है। यह मिट्टी, खाद, कंपोस्ट और सड़ी पत्तियों में मिलता है। यह आपके घर के आसपास रहता है, गमलों की मिट्टी में, नमी वाली दीवारों पर, पुराने स्टोर रूम में, एसी और कूलर के अंदर। इसके बहुत छोटे कण होते हैं, इन्हें स्पोर्स कहते हैं। ये हवा में रहते हैं। आप इन्हें रोज सांस के साथ लेते हैं। ज्यादातर लोगों को दिक्कत नहीं होती। एलर्जी या कमजोर इम्यूनिटी वाले लोगों में समस्या होती है। नाक की एलर्जी, लगातार खांसी, सांस फूलना, सीने में घरघराहट जैसे लक्षण उभरते हैं। अगर आपको सांस की परेशानी लगातार है, खांसी लंबे समय से है, तब एलर्जी जांच कराना जरूरी है। आज ही एलर्जी क्योर टेस्टिंग लैब के करीबी सेंटर पर टेस्ट कराएं। अधिक जानकारी के लिए आज ही कॉल करें। याद रखें, एलर्जी सिर्फ खाने से नहीं होती। जागरूक रहें, स्वस्थ रहें।